तो वैसे आप ये रिवाइज करवा रहे हैं ना, मतलब ये पहले हो चुका है ना? ये सब कुछ हो चुका है बेटा, वी आर डूइंग इट वन अगेन वंस अगेन। हमने कैपेसिटर तक का पूरा चित्र पूरा कर लिया है, ठीक। अब देखिए इक्विपोटेंशियल सरफेस, द मीनिंग ऑफ द इक्विपोटेंशियल सरफेस, इक्विपोटेंशियल सरफेस अ सरफेस एट विच पोटेंशियल रिमेन्स सेम। A surface at which the potential remains same, or a surface at which potential difference between any two points. Between any two points is zero, or work done in moving any point charge from one point to other is zero. So these are the three basic. Number one, the potential on the surface will be remaining constant. Potential difference is zero. Number three, the work done in moving a point charge from the one point to another is zero. This is the basic equipotential. ठीक। अब इक्विपोटेंशियल सरफेस है तो इक्विपोटेंशियल सरफेस का मीनिंग क्या होगा? यू सी दिस इज पेज नंबर वन पीरियड नंबर फोर। एग्जाम्पल के तौर पर मान के चलिए फॉर अ पॉइंट चार्ज, अब पॉइंट चार्ज है तो पोटेंशियल वी इक्वल टू वन ओवर फोर पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू अपॉन आर। You can see if you are going at a constant distance, this is the V. It means here. आप किसी भी पॉइंट पर चले जाओ, सब सब जगह पर पोटेंशियल क्या होगा? सेम होगा। Got it? क्यों? क्योंकि इसके चारों तरफ हर जगह पर R की वैल्यू अगर सेम है तो V की वैल्यू सेम रहेगी। तो मैं इसलिए पहले इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस दिखा रहा हूं आपको। इस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के चारों तरफ अगर मैं सरफेस बनाऊंगा तो फर्स्ट सरफेस विल बी लाइक दिस, सेकंड इज दिस, थर्ड थोड़ी सी दूर होगी, फोर्थ इससे भी ज्यादा दूर हो जाएगी। क्यों? एनीवन ऑन गोइंग अवे On going away from the charge, the equipotential surface they get spread. उनके बीच का डिस्टेंस बढ़ता रहता है। यहाँ पे डिस्टेंस इज लेस, यहाँ पे डिस्टेंस इज मोर। सो दीज ऑल आर द इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस। सारी जगहों पर क्या होगा? पोटेंशियल सेम होगा बिकॉज आर इज कॉन्स्टेंट। आर कॉन्स्टेंट है तो वी इनवर्स ऑफ द आर। इट मीन्स फॉर कॉन्स्टेंट डिस्टेंस डिस्टेंस अगर कॉन्स्टेंट है तो वी का वैल्यू कॉन्स्टेंट है। सो द शेप ऑफ द इक्विपोटेंशियल सरफेस अराउंड द पॉइंट चार्ज will be spherical। ये सिंगल की है,
सिंगल पॉजिटिव। अब ये कैसा भी हो सकता है, पॉजिटिव है तो फील्ड इज आउटवर्ड, अगर ये नेगेटिव होगा तो फील्ड लाइन्स इन्वॉल्व होती है और इसके चारों तरफ इक्विपोटेंशियल सरफेस ऐसी ही होती इन द सेम वे एज यू हैव ड्रॉन इन द केस ऑफ द पॉजिटिव नियर टू द चार्ज दे विल बी क्लोज एंड गोइंग अवे spread or going away from each other. So these are the equipotential surface. This is of isolated positive charge. This is isolated negative charge. Got it? Clear? If suppose you say that you are having a pair of the positive and the negative, both are So first of all, try to develop the field lines pattern between these two so that you can visualize what will be the nature of the equipotential surface. You can see this is the nature of the field line and you are saying that the Q1 plus Q2 equal to 0. This is an electric dipole. अच्छा यू ऑल पीपल आर कंफर्टेबल इन द कूलम्स को यस सर यस सर कूलम्स लॉ गॉस थ्योरम कंफर्टेबल है सारे लोग यस सर हम उसका टेस्ट रख सकते हैं किसी दिन यस सर यू पीपल डिसाइड द डेट सो दैट Now you see, this is a positive charge, this is a negative charge. The positive and the negative are like this only. But here the problem is that these two are placed close to each other. This is electric dipole. Now electric dipole, that means Q1 plus Q2 equal to 0. Or you may say Q1 equal to minus of Q2. The magnitude are same, the nature are opposite. You can see that this line here, the field is in the same direction. So when you plot any surface here, so the field line will be perpendicular to it. Sorry, कर वो भी थोड़ी सी. अगर आप इसके ऊपर field line बनाओगे, एक इन field lines पर कोई एक surface assume करोगे like this, तो everywhere the field is perpendicular. To the surface, so this is an equipotential surface. Equipotential means where the work done is zero. Work done zero है, है ना? तो work done zero और इसीलिए work done zero होगा. अब जैसे ना मैं आपसे कहूँ electricity के wire, आजकल तो ना electricity जो हो गई है wire जो होते हैं insulated हो गए. अभी भी अगर आपको 2 साल पहले का scene याद हो तो इलेक्ट्रिसिटी में आपके घर में जो पावर ट्रांसमिशन हो रहा है वो 3 मेन वायर होते थे, एक वायर ऊपर होता था, 2 वायर नीचे होते थे, ऐसे करके होता था, 1 वायर, 2nd वायर, 3rd वायर, इसके ऊपर एक वायर है फाइन सा और इसके नीचे 2 वायर, इसका नाम होता था फेज 1, फेज 2, फेज 3, ये जो होता था सपोर्ट के लिए, ये होता था न्यूट्रल और ये होता था अर्थ के लिए, है ना? अब कभी भी आपने देखा हो ना कोई एक बर्ड आकर बैठ गई एक ही वायर पे, सर कभी शॉक नहीं होगा. रीजन बिकॉज इट इज हैविंग द वन फेज कांस्टेंट पोटेंशियल. अगर ये कांस्टेंट पोटेंशियल है दैट मींस द चार्ज कैन नॉट फ्लो, है ना? चार्ज फ्लो कर ही नहीं सकता. ये इक्विपोटेंशियल सरफेस है. इक्विपोटेंशियल सरफेस इट मींस एवरीवेयर द पोटेंशियल इज कांस्टेंट एंड इफ द चार्ज इज सपोज्ड टू बी फ्लो, अगर चार्ज को फ्लो करना है देन इट मस्ट रिक्वायर अ पोटेंशियल डिफरेंस. अगर आप गौर से देखें, मैं एक टेस्ट चार्ज को मान लूं प्लस Q0
और मैं इस वाली सरफेस पर यहां से लेकर यहां हूं, हर जगह पर फोर्स की डायरेक्शन ये रही, यानी क्या कर दूंगा इसको, हर जगह पर फोर्स की डायरेक्शन ये रही, पार्टिकल इज मूविंग परपेंडिकुलर टू इट, यानी कि थीटा इज ऑलवेज 90 डिग्री, वर्क डन इज जीरो, तो वर्क डन इज जीरो इट मींस द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन दीस टू पॉइंट्स इज जीरो. एम आई क्लियर इन माय वर्ड्स? Am I clear in my words? Is this clear to all? This time we are having around 20 people with us. This is Akash, Ananya, Anshika, Ariba, Arpit, Aryan, Ayush, Divansh, Ishan, Sethi, Faiz, Fawaz, Harshita, Mansi, Pradeep, Seth, yes, sir. Akshi, Soham, Soni, and Vadehi. Vadehi, beta, this is the first time when you are coming to the class. Yes, sir. कोई नहीं बेटा, पीछे की बातें छोड़ दो, जो भी बेटा कभी कोई डाउट हो ना, देखो मैं आप लोगों को एक छोटी सी बात बोलता हूँ, आपके पास में टाइम है, नंबर वन घर से बाहर बिल्कुल मत जाइए, बाहर की चीजें बिल्कुल मत खाइए, टाइम इज वेरी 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 बैड. नंबर टू, यू पीपल आर कन्फाइंड इन द होम. पहले ही से जितने भी बच्चे ना यहाँ पर है सारे के सारे अच्छे खासे इंटेलिजेंट है, ठीक है. अगर मैं कहूँ कि मैं बायोलॉजी वाला हूँ, तो मैं नीट में 720 में से कम 680 लेकर मिनिमम होगा सर मेरा के. और अगर मैं जेई मेन और एडवांस वाला हूं, तो मेरी परसेंटाइल फर्स्ट अटेम्प्ट में ही 99 होगी. गॉट इट? इतनी मेहनत कीजिए सर, अपना टाइम टेबल बनाइए, टाइम टेबल बनाकर उसको फॉलो कीजिए. सीबीएसई बोर्ड एग्जाम्स इसमें सर मिनिमम 97%. एंड आई टेल यू ना वेरी सिंपल इक्वेशन, एंड अ सिंपल इक्वेशन दैट यू फॉर्मुलेट अ टाइम टेबल फॉर योरसेल्फ ऑफ योर सेल्फ स्टडी. Honest self study. Sir, you can do this. I'm telling you guys. This is nothing impossible. तो मेहनत कीजिए. और जहां क्वेश्चंस में डाउट आता है, वो क्वेश्चन का फोटो खींच कर भेज दीजिए. मेरे ख्याल से जिन लोगों ने फोटो भेजा है आज तक, या जिन लोगों ने डाउट पूछने की कोशिश की है क्लासेस के बाद भी, मेरे ख्याल से कभी भी डिले हुआ होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ होगा कि मैसेज का जवाब ही नहीं आया, है ना. तो दिस इज द इक्विपोटेंशियल सरफेस. और अगर मैं इन सर्फेसेस की बनाऊं, इन चार्जेस की बनाऊं, तो इनकी इक्विपोटेंशियल सरफेस की बनेगी. सो दीज आर द इक्विपोटेंशियल सरफेस ऑफ दीज चार्जेस. सो दिस इज द इक्विपोटेंशियल सरफेस ऑफ एन इलेक्ट्रिक डायपोल. एन इलेक्ट्रिक डायपोल व्हिच इज हैविंग equipotential surface of an electric dipole. Now suppose you are having the two positive charges. This is for two positive charges. तो मान लीजिए वन पॉजिटिव इज हियर, अनदर पॉजिटिव इज हियर, ठीक. अगर मैं देखूं तो इनके बीच में ना, आई गॉट हियर द समवेयर हियर अ न्यूट्रल पॉइंट, अ न्यूट्रल पॉइंट वेयर द इलेक्ट्रिक फील्ड इज कंसिस्टेंट जीरो, है ना. अगर मैं इसका फील्ड लाइन पैटर्न प्लॉट करूंगा, तो फील्ड लाइन कुछ ऐसे जाएगा. दिस इज द पैटर्न ऑफ द फील्ड. This is the pattern of the field line. You can see this is the location where the E is zero. And my dear, if you remember, E equal to hota hai minus dV upon dr. Agar dV zero, E zero ho gaya, to dV ki value yahan pe constant hogi. To banayenge kaise surfaces? Sabse pehle is charge ki apni hogi.
अच्छा एक चीज और है भाई, यहाँ पर भी फील्ड लाइट्स होंगी, ये मत सोचिएगा यहाँ फील्ड लाइट्स नहीं होंगी, ठीक है? At this place you will be having the field lines. So equipotential surfaces are like this. और बढ़ती जाएगी डिस्टेंस होने के साथ में, और एक जगह ऐसी आएगी, एक जगह ऐसी आएगी जब इसका फील्ड इसके साथ में ओवरलैप करता है। और अगर मैं इससे बड़ी फील्ड लाइन्स दिखाऊंगा आपको, इससे बड़ी इक्विपोटेंशियल सरफेस दिखाऊं, बहुत दूर पर जाकर देखेंगे तो ये पूरी की पूरी एक हो चुकी है। गॉट इट? क्लियर? सो दीज आर द इक्विपोटेंशियल सरफेसेस ड्यू टू, नंबर वन दीज आर द टू अपोजिट चार्जेस, दिस इज ड्यू टू द टू सिंपल चार्जेस। एम आई क्लियर इन माय वर्ड्स? Am I clear in my words? Anyone is having the doubt regarding this? किसी को भी कोई doubt हो इसमें सर? Divyansh, Ananya, Anshika, Seb, Sakshi, Soham, Suni, Vedehi, Ariva, Arpit, Aryan Raj, Akash, Ananya, Anshika. Is this clear to all? And you see, any point charge, यहाँ पर field lines के बीच का gap बदल रहा है, so this is basically termed as non-uniform field. A non-uniform field where the field lines either get converged or the field lines get diverged. Any type of the field may be required from convergent or the divergent. If you say the equipotential surface here, I am drawing the small surfaces, you can see the field here is dense. Here, the equipotential surface ध्यान में रखिएगा, ये फील्ड लाइन्स हैं, फील्ड लाइन के हमेशा परपेंडिकुलर जाएंगी, तो ये कर्व बननी चाहिए, लेकिन मैंने छोटा सा रिप्रेजेंटेशन लिया है, इसीलिए मैंने फ्लैट लिया है। हियर यू कैन सी द डिस्टेंस इज लेस, हियर यू कैन सी द डिस्टेंस इज मोर, एंड दिस इज अ वेरी फेमस क्वेश्चन। इन अ डेंस इलेक्ट्रिक फील्ड equipotential surface are found close. And vice versa. Then I question mark laga diya apne aap ke andar question mein. What is the meaning of it? Formula kya hai? E equal to since result what you will be saying E equal to minus dV upon dr. dV is the change in potential, dr is the distance. Here you can see the distance is less, here the distance is more. For the constant potential difference dV, for the constant potential difference dV, you can see E is inversely proportional to dr. Means for constant dV, field lines will be, equipotential lines. For the constant dV, distance between equipotential surface will be inversely proportional to strength of electric field.
Am I clear in my words? Am I clear in my words? The same you can show here. यहाँ पर आप शो कर सकते हो कुछ ऐसे, जहां पे डेंस है वहां पर फील्ड लाइन पास पास, जहां पर लास्ट टाइम आई सेड यू द क्वेश्चन इन द एनसीईआरटी और बेस्ड ऑन द सेम थ्योरी टुडे आई एम मेंशनिंग एंड दोज हु आर कंफर्टेबल विद दिस थ्योरी दे विल बी राइटिंग डाउन दिस दिस इज एनसीईआरटी क्वेश्चन नंबर 2.34 पेज नंबर 91 एंड 2.37 पेज नंबर 92 ओके इज दिस क्लियर एनी डाउट सो दिस इज द इक्विपोटेंशियल सरफेस The formation of the equipotential surface, number one, you can see isolated positive, isolated negative. Then after you can see an electric dipole, two similar charges. If suppose these are the two negative charges, then the direction of the field will get reversed. So direction of field ko reverse kar dete bas, baki waisi rehta. Theek hai? Agar mujhse kaha jaye, equipotential surface is non-uniform field, then this is the nature. This is a convergent field. And this is the divergent field. If then after you see, if suppose, for uniform electric field, so this is the pattern for the uniform electric field lines. Uniform electric field line, that means the gap between the field lines and the direction both are constant. So in this situation, the equipotential surface, this is the one, and the gap will be remaining constant because E is constant. So what you can mention, these are the E lines and these are the V lines. V lines means equipotential line. So equipotential line, you are having the three terms. Number one, equipotential line. Number two, you say equipotential surface. And number third, you will be saying equipotential volume. So these are the three. So these are the E lines. This which you have drawn, this is a surface. ये जो combine थी या ये जो individual थी, ये थी surface. Volume क्या होगा? आप समझ लीजिए इससे. मैंने अभी कुछ दिन पहले बात कर ली equipotential volume की. Anyone? सब लोग चले गए नहीं जा रहा बाय बाय भैया कोई तो बताओ एनीवन दिवांश हर्षिता सोनी आकाश अनन्या सो दिस इज द बेसिक इक्विपोटेंशियल वॉल्यूम सोनी साक्षी Anyone?
inside a conductor, electric field is zero. So E zero means V is constant. So the interior of a conductor, if you remember, I drew a graph also. Is a conductor. The electric field inside a shell or inside a conductor is always zero. The interior of the conductor or a shell is equipotential volume. Sir, याद रखिए terms को. Got it? Any doubt? Now you see, electric field is given by E equal to minus dV upon dr. If electric field has three components, Ex, Ey, and Ez, then E equation will be Exi plus Eyj plus Ez. You see, this R is the position vector. So Xi plus Yj plus Z. तो dr क्या हो जाएगा? अगर मैं इसका displacement vector बनाऊं तो dxi plus dyj plus dz. Got it? तो dv की वैल्यू क्या लिखते हैं? dv equal to minus dr. और अगर वेक्टर रिलेशन में लिखेंगे तो E dot dr. तो मेरे बच्चों, ये हो जाता है minus ex i cap plus ey j cap plus ez k cap dot dxi plus dyj plus dz. मल्टीप्लाई करूंगा मैं डॉट प्रोडक्ट से, तो माइनस ex dx प्लस ey dy प्लस ez dz. सो दिस इज माय इलेक्ट्रिक फील्ड. इफ दिस इज गिवन इन द 3D प्लेन, देन दिस इज द मेथड टू कैलकुलेट द पोटेंशियल. एम आई क्लियर इन माय वर्ड्स? इज दिस क्लियर टू ऑल? सो इट इज अ वॉल्यूम को है ना सर निकालने का तरीका? फिर से बोलिए एक बार, आवाज साफ नहीं है. तो ये वॉल्यूम को निकालने का तरीका है ना? नहीं नहीं नहीं, ये तो इलेक्ट्रिक फील्ड इन 3D है, वो तो वहां पर बात कंप्लीट हो गई थी. ये तो मैंने अलग चीज लेके चला कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा हो, इफ नोट पॉइंट पर बना दीजिए, है ना, ये नोट पॉइंट में आ जाएगा आपका. अगर इलेक्ट्रिक फील्ड 3D प्लेन में दे रखा है तो इक्विपोटेंशियल सरफेस की अगर इक्वेशन पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करना हो तो कैसे कैलकुलेट करें? यहां पर ये तो इक्विपोटेंशियल का डिस्कशन था. एनीवन इज हैविंग एनी डाउट रिगार्डिंग दिस टॉपिक? सोनी? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की बात क्लियर हुई बेटा? Yes, sir. ठीक है. साक्षी, आपने कहा था कि आपने कुछ क्वेश्चन भेजे, बेटा मैं देख नहीं पाया. अभी इसके बाद में अपना एक पीरियड और है, लेकिन वो शायद केवल बायोलॉजी के लोगों के लिए है. फिफ्थ पीरियड एक बार मैं चेक करता हूँ, क्योंकि आज टाइम टेबल सेपरेट हो गए हैं. Meanwhile, I give you a small question. This is over the electric potential. Please try to get that.
question is if electric potential of a small drop of water is 10 volt at identical 27 small drops combine to form big drop, then find out potential on big drop. कोशिश करें. तो बी में फिफ्थ पीरियड होगा. ठीक है. You see what is said in the question, that the electric potential of a small drop of water is 10 volt. So V equal to 10 volt. This is of a small. How many droplets are there? 27. So what we say, suppose let radius of each drop is R and its charge is Q. So potential of any small this is V equal to 1 over 4 pi epsilon naught Q upon R. And this is given 10 volt, equation 1. Now you see, here we apply conservation of mass and conservation of charge. From conservation of mass. So mass of one big drop equal to 27 into mass of one small drop. Is this clear to all? सबकी बात समझ में आ रही है बेटा? आपने अपने doubt discuss कर लिए. जहां कहीं पर किसी को प्रॉब्लम आ रही है प्लीज डिस्कस दैट. ठीक है. ये जो मोनोटोनस क्लास होते हैं ना ये अच्छे नहीं होते. आप सेशन में अपना इन्वॉल्वमेंट रखिए, अपने डाउट्स बना कर रखिए, अपनी थ्योरी बना कर रखिए, बुक को पढ़िए. बुक में जहां पे समझ नहीं आ रहा है अंडरलाइन करके फोटो खींच कर भेज दीजिए, सर दिस लाइन इज नॉट क्लियर. ओके. तो अब जो ड्रॉप्स होती है स्फेरिकल होती है तो 4/3 πr³ मान लीजिए बिगर ड्रॉप का रेडियस ये है इनटू रो. रो इज द डेंसिटी ऑफ द वाटर. 27 इनटू 4/3 तो आर क्यूब इक्वल टू जाएगा 27. ठीक. दिस इज वन.
from conservation of charge. तो चार्ज ऑन विथड्रॉ इक्वल टू 27 चार्ज ऑफ स्मॉल ड्रॉ बिकॉज चार्ज कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉय. सो कैपिटल क्यू इज द सपोज दिस इज 27 इनटू स्मॉल. So the potential of big drop